मेरे को मैं न्यू ब्लॉग अभी देख सकते हो, इधर मंदिर है। ये लालबाग में आते मंदिर में पहले दिखाया था, इधर बंदर वगैरह नहीं था, लेकिन अब बंदर को देख सकते हो कितना अच्छे से बैठा हुआ है। इसका पार्टनर वगैरह भी इधर ही था, एक उधर देख सकते हो मुंडी दिखा रहा है और क्या क्या खा रहा है, खुश। देखो गाइस कितना प्यारा है, इधर मंदिर है तो कैसी तरफ से पाएगा। उधर देखो पेड़ में जा रहा है लटक लटक के।